So guys, see this. Here is a monkey. अचानक से आ गए यहाँ से. Literally, I am alone here. I don't have any gear. ना ही मेरे पास फिशिंग रॉड है और ना ही कोई प्रोफेशनल रील वगैरह है जिससे कि मैं फिशिंग कर पाऊँ. जो भी मेरा गियर है वो मैंने खुद तैयार किया है. तो यही हमारा मेन चैलेंज है. So guys, our bait is ready. चलिए शुरू करते हैं. इस उम्मीद में स्टार्ट किया था कि कुछ हाथ लगे, बट फिर से हमारे हाथ कुछ नहीं लगा.